का दोस्तों अहमद मोबाइल टेक्नोलॉजी में आपका स्वागत है। और ये है आईटेल का विज़न 1। इसमें प्रॉब्लम है कि चार्जिंग नहीं हो रही है और इसके लिए मैंने देखा था तो जैक में प्रॉब्लम लग रही है। अब सबसे पहले इसको हम खोलेंगे। देखिए दोस्तों, मैंने स्क्रू इसके खोल लिए हैं। इसके बाद हम केबल नीचे से इसको खोल लेंगे ताकि चार्जिंग प्लेट निकाल सकें। देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम इसका नेटवर्क निकालेंगे, फिर इसके बाद वाइब्रेटर के तार लग रहे हैं, वाइब्रेटर के तार निकालेंगे। देखिए दोस्तों, निकाल दिया है। ऊपर का पत्ता निकालेंगे और पत्ता निकालने के बाद हम इस प्लेट को बाहर निकाल लेंगे। देखो दोस्तों, ये हमारा जैक टूटा हुआ है, देखो आप देख सकते हैं। अब हम इसको चेंज करेंगे। इसमें लगाते हैं थोड़ा फ्लेक्स। और इसको एसएमडी की मदद से हम निकाल लेंगे। देखिए दोस्तों, बहुत ही इजी तरीके से ये जैक निकल गया है। प्रिंट हमारे सारे ओके हैं, देख सकते हैं। अब हम इसको साफ़ करते हैं। देखिए क्लीन है। अब इस पर हम जैक लगाएंगे। हम जैक लेते हैं, जैक के पीछे थोड़ा सा फ्लैक्स लगा के और इसको सोल्ड कर देते हैं ताकि यहाँ से टूटे ना। देखिए दोस्तों, हमने सोल्ड कर दिया है। अब हम इसको यहाँ पर फिट करेंगे। देखिए, हमने बैक साइड से इसको घुमा लिया है। और हम इसको आराम से सोल्ड करेंगे। देखिए दोस्तों, ये हमारा यहाँ से सोल्ड हो चुका है। और अब हम इसको बैक साइड से सोल्ड करेंगे। इस पर भी हम थोड़ा पेस्ट लगाते हैं और पेस्ट लगाकर इसको करेंगे सोल्ड। देखते रहिए आप। देखिए दोस्तों, हमारा ये जैक सोल्ड हो चुका है। अब हम इसको करते हैं क्लीन। देखिए दोस्तों, आप देख सकते हैं कि क्लीन हो गया है और हमारा जैक बिल्कुल ओके सोल्ड हो चुका है। अब हम इसको करते हैं इसमें फिट। ऊपर वाला पत्ता लगाते हैं सबसे पहले। इसके बाद लगाएंगे वाइब्रेटर के तार।
लग चुके हैं। इसके बाद एंटीना वायर, तो हम चेक करते हैं इसमें चार्जिंग आई है या नहीं। देखिए दोस्तों, हमारी चार्जिंग आ चुकी है। और ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। आगे की नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल के लिए बेल आइकन का बटन ना दबाना भूलें। धन्यवाद।